गुड आफ्टरनून क्लास फिफ्थ स्टूडेंट, दिस इज़ योर इंग्लिश क्लास एंड टुडे वी विल लर्न इंग्लिश लैंग्वेज लेसन 5 द गेस्ट। सो फर्स्ट ऑफ ऑल सम शॉर्ट स्टोरी द गेस्ट। इट इज द स्टोरी ऑफ ए लेजेंडरी कैरेक्टर ऑफ एशियन फोल्क टेल्स नसरुद्दीन। वंस ए रिच मैन इन्वाइटेड हिम ऑन फीस्ट। ही वेंट देयर इन रेड क्लॉथ सो नो वन अलाउड टू इंटर इन पैलेस। अगेन ही केम देयर इन ए गुड ड्रेस। देन रिच मैन वेलकम ही। सो वेन फीस्ट सर्व ही स्टार्टेड कीपिंग ऑन हिज कैप coat and on sleeves of cloth. When rich man asked, he said the story. The rich man hung his head in shame and said, forgive me mulla sahab. मतलब क्या है कि ये कहानी एक मशहूर सुप्रसिद्ध लोक कथा के कैरेक्टर नसीरुद्दीन की है, मुल्ला नसीरुद्दीन की। एक बार एक उन्हें एक रिच आदमी, अमीर आदमी ने खाने पर बुलाया। वो फटे पुराने कपड़े में गए तो उन्हें कोई भी महल में दाखिल नहीं होने दिया। फिर वो जो है अच्छे कपड़े में गए तो उन्हें अंदर दाखिल होने दिया गया। तो जब खाना लगाया गया तो वो खाना खाने के बजाय उसे अपने कपड़े पर लगाना शुरू किया। जब वहाँ के लोगों ने, अमीर आदमी ने जब पूछा तो उन्होंने सारी कहानी बताई। तो इससे जो है अमीर आदमी का सर शर्म से झुक गया और उन्होंने मुल्ला नसीरुद्दीन से माफ़ी मांगी। और बादशाह ने कहा कि आइंदा मैं किसी को कपड़े से नहीं पहचानूंगा। तो अब थोड़ा रीडिंग लगाते हैं, देखिए। द गेस्ट। नसीरुद्दीन इज ए लेजेंडरी कैरेक्टर हु अपीयर्स इन मेनी सेंट्रल एशियन फोल्क टेल्स। ही सॉल्व्स लाइफ्स प्रॉब्लम विद ए मिक्सचर ऑफ फुलिशनेस विट एंड विजडम। मुल्ला नसीरुद्दीन वॉज ए वाइज मैन। वेन ही स्पोक पीपल लिसेंड एंड सो ही चूज हिज वर्ड्स एंड एक्शंस एज केयरफुल्ली एज किंग्स चूज देयर जनरल्स। मुल्ला नसीरुद्दीन जो थे वो एक लेजेंडरी कैरेक्टर है जो सेंट्रल एशिया में लोक कथा में, तो बहुत सारी लोक कथाओं में उनकी कहानी बताई जाती है। इतना टाइम नहीं है। वन डे ए रिच मैन इनवाइटेड द मुल्ला टू ए फीस्ट एट हिज हाउस। आई वुड बी ऑनर्ड मुल्ला साहब, ही सेड, इफ यू वुड ग्रेस अस विद योर प्रेजेंस टुमारो नाइट। आई विल कम, एग्रीड मुल्ला नसीरुद्दीन, टुमारो नाइट। द फॉलोइंग नाइट द मुल्ला थ्रू ऑन हिज शैबीएस्ट एंड मोस्ट कंफर्टेबल क्लॉथ्स। इट इज़ अ बिट चिली, ही सेड, एंड एडेड एन ओल्ड ब्लैक कोट। द एज ऑफ इट्स शर्ट स्लीप्स विद फ्रेड। The holes in its elbows were patched with sweats torn from old floor sacks. On his feet, Mulla Nasiruddin slipped a pair of ragged sandals. When darkness fell, he arrived at the rich man's doorstep. A servant opened the door. What do you want, old man? The servant demanded. Your master has invited me to his feast, said the mullah. The servant peered suspiciously at him. Wait here, he said, I will be back in a moment. The servant went in. His whispers carried to the door. An old beggar man, oh my master, says he is your guest. The rich man came to the courtyard to take a look.
Seeing the old man in his ragged clothes, he waved a hand to the servant, then went back to join his elegant guests. The servant returned to the door. "My master does not know you," he said. "He invited me to his feast," insisted the mullah. The servant laughed. "Nonsense, invited you? A ragged old beggar. My master's friends are noblemen and kings. Be off before I take a stick to you." So Mullah Nasiruddin went home. He changed into his finest silk garments. He put his best cap on his head and added a handsome high-collared coat. He sprinkled rose water on his face and hands. He combed his beard. Smiling to himself, he made his way back to the rich man's house and knocked at the door. Once again, the servant opened it. Once again, the mullah said, "Your master has invited me to his feast." This time, the servant bowed respectfully and ushered him in. "Welcome, welcome, Mullah Sahab." And the rich man himself showed the mullah to his special seat at the feast. At last, Mullah Sahib said to the guest, "We have all been waiting for you." The food arrived. "Serve Mullah Nasiruddin first," said the rich man. The mullah smiled at everyone. Then he began to get busy with his food. But he did not eat. "Hey, hey," cried the guest. "Mullah Sahib, what are you doing?" cried the rich man. For Mullah Nasiruddin had begun to spoon the soup over his best cap. The crumbled the bread and sprinkled the crumbs over the shoulders of his handsome high-collared coat. He took apart the shish kebab and fed it lovingly to his slaves. The mullah replied, "When I arrived in rags, you turned me away. Now that I am dressed in finery, you treat me with honor. Clearly, it is my clothes you are welcoming and not me. So it is only fitting that they should eat this delightful food you have prepared for them." The rich man hung his head in shame. He said, "Mullah Sahib, forgive me. I was blind. I saw only your clothes and could not recognize the wearer. I will never again judge people by how they look or by the clothes they wear." And in truth, he never did. So, ye kahani hai मुल्ला नसरुद्दीन की, जिसमें मुल्ला नसरुद्दीन के बारे में बताया जाता है। ये मुल्ला नसरुद्दीन एक एशियन लोक कथा में जो कहानियाँ वगैरह बताई जाती हैं उसमें जो नसरुद्दीन एक खास कैरेक्टर है। इसमें ये बताया गया कि एक वो जो है बहुत ही अकलमंद थे, लेकिन अपनी बातें जो है लोगों को अपनी बेवकूफ़ी से समझाते थे, बेवकूफ़ी और समझदारी से समझाते थे, इसलिए लोग जो है उनकी बातों को गौर से सुनते थे। एक दिन एक अमीर आदमी उनको दावत दिया खाने पर कि मैं आपको ऑनर करना चाहता हूँ, आपकी इज्जत करना चाहता हूँ, खाने पर बुलाया। मुल्ला नसरुद्दीन ने उसे कबूल कर लिया और उसके बाद वो जो है अपने अच्छे कपड़े को उतार करके, जब रात हो गई, अंधेरा छा गया, तो वो अपने अच्छे कपड़े को उतार करके फटे पुराने कपड़े पहन लिया और वो चल दिया। जब महल के बाहर पहुंचा तो डोर को जब दरवाज़ा खोला गया तो मुल्ला नसरुद्दीन ने कहा कि तुम्हारे मास्टर जो हैं, तुम्हारे मालिक ने मुझे खाने पर बुलाया। तो वो थोड़ा सस्पिशियस हो करके, मतलब संदेह के तौर पर जो है शक होने लगा और वो कहा कि थोड़ा रुकिए, मैं अभी पूछ करके आता हूँ। और उसके बाद वो अमीर आदमी के पास जा करके अपने मालिक से कहा कि एक भिखारी जो है, बूढ़ा भिखारी बाहर है, वो कह रहा है कि तुम्हारे मास्टर ने मुझे खाने पर बुलाया। वो अमीर आदमी आया, वो देख करके तो वो अपने अपने इसको गार्ड वगैरह को बोले कि इसको बाहर करो।
और वो चला गया। फिर वो मुल्ला नसरुद्दीन फिर से अच्छे कपड़े के पहन करके आए और फिर वही बात कहा कि तुम्हारे मास्टर ने मुझे बुलाया है। तो इस बार जो है उनका वेलकम किया गया और उन्हें अंदर ले जाया गया। वहाँ लोगों ने कहा कि आप ही का इंतज़ार किया जा रहा था, आप आइए। और कहा गया कि सबसे पहले मुल्ला नसरुद्दीन के लिए खाना लगाया जाए। और जब खाना लगा दिया गया तो वो अपना खाने में बिजी हो गए, लेकिन वो खा नहीं रहते। उसे अपने कपड़े पर लगाना शुरू किया, अपने सूप जो था उसे टोपी पे डालना शुरू किया अपने। तो इसको देखकर गेस्ट और अमीर आदमी ने भी कहा कि ये क्या कर रहे हैं आप मुल्ला साहब। तो उन्होंने फिर नसरुद्दीन अपनी कहानी बताई कि मैं जब फटे पुराने कपड़े में आया तो आपने मुझे नहीं आने दिया, तो इससे और जब मैं अच्छे इसमें कपड़े में आया तो आप मुझे वेलकम किए। इसका मतलब है कि आप मुझे नहीं मेरे कपड़े को देख करके आपने इनवाइट किया, मुझे आपने कपड़े को इनवाइट किया है, कपड़े को दावत दी, इसलिए इसका हकदार मेरा कपड़ा ही है। इससे जो है अमीर आदमी का सर शर्म से झुक गया और वो उन्होंने कहा कि मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं अब ऐसा कभी नहीं करूँगा कि मैं आप उन्हें कपड़ों से पहचानूं, बल्कि इंसान को कपड़े से नहीं उसके चेहरे से हम पहचानेंगे। और सचमुच उन्होंने ऐसा ही किया। फिर कभी जो है कपड़े से पहचानने की प्रवृत्ति को कपड़ा से पहचानना छोड़ दिया। अब कंप्रीहेंशन है, कुछ क्वेश्चन है A1 का, इसको देखिए। कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंसेस इन योर ओन वर्ड्स। क्वेश्चन नंबर 1 है, पीपल लिसेंड व्हेन नसरुद्दीन स्पोक बिकॉज। पीपल नसरुद्दीन को सुनते थे, क्यों जब वो बोलता, नसरुद्दीन जब बोलते तो उन्हें सुनते थे, क्योंकि ही वॉज ए वॉइस मैन, ही चूज हिज वर्ड एंड एक्शन केयरफुल। दूसरा है, नसरुद्दीन वेंट टू द रिच मैंस हाउस बिकॉज रिच मैन हैड इनवाइटेड हिम ऑन फीस्ट। थर्ड है, द सर्वेंट मेड नसरुद्दीन वेट एट द गेट सो दैट ही वॉज इन रैग क्लॉथ। फिफ्थ है, द सर्वेंट थ्रेटन्ड द बीट टू बीट नसरुद्दीन इफ ही विल नॉट गो, द सर्वेंट विल बीट हिम। इन द एंड द रिच मैन प्रोमाइज्ड दैट ही विल नेवर रिकॉग्नाइज द पीपल फ्रॉम क्लॉथ्स। ये आपका लेसन 5th का रीडिंग मैंने लगाया और कंप्रीहेंशन का A1 का आंसर हमने लिखा है। इसे आप लोग कर लीजिएगा। आज इतने पर ही क्लास स्टॉप करते हैं। थैंक यू।